السلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتهم بندہ پرورتگارم امت احمد نبی دوست دار چار یارم تابع اولاد علی مذہب حنفیہ دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی فیض مرشد سے الہی قلب روشن کر میرا مرشدی پیر ابو الفیض باصفا کے واسطے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما محبت نہ پڑھو الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نعمت اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا خاتم النبیین کرم خدا کا نبی کا صدقہ کہ جو لی سب کی بری ہوئی ہے کرم خدا کا نبی کا صدقہ کہ جھولی سب کی بری ہوئی ہے کرم خدا کا نبی کا صدقہ کہ جھولی سب کی ہوئی ہے شب برات میں مومنوں پر رضا رحمتنی ہوئی ہے شب برات میں مومنوں
مومنوں پر رضائے رحمتنی ہوئی ہے اور یہ شب ہے رحمت یہ شب مبارک یہ مغفرت اور لیلہِ سکر یہ شب مبارک یہ شب ہے رحمت یہ مغفرت اور لیلہِ سکر حسید بخشش ملے گی بے شک رسید بخشش ملے گی بے شک یہ آس اپنی بندی ہوئی ہے جنہوں کسی دکان تو یا کسی جگہ تو سامان لین جائیے نا بچ اور رسید بنا کے دیندا ہے کہ جناب فلاں نے سامان خریدیا ہے تو اج اسیں اللہ رب العزت دی بارگاہ دے اندر اپنے گناہاں دی معافی منگن لئی توبہ دے واسطے اج اسیں بیٹھے ہاں تو یقینا اللہ رب العزت سانو مغفرت دی ضرور سند عطا فرمائے گا رسید بخشش ملے گی بے شک یہ آس اپنی بندی ہوئی ہے اور گناہ گارو دکھوں کے مارو میں دوں گا سب کچھ مجھے پکارو شاعر حدیث مبارکہ دا ترجمہ اس دے اندر کردا ہے کہ پروردگار شب برات دی شب نوں آسمان دنیا تے اپنی شان قدرت دے لائق نزول فرماندا ہے اور اعلان فرماندا ہے کوئی میری بارگاہ وچ مغفرت طلب کرن والا اج اوندے گناہاں نوں معاف کر دیتا جائے ہے کوئی میری بارگاہ دے اندر رزق طلب کرن والا اس نوں رزق عطا کیتا جائے ہے کوئی میرے کول سوال کرن والا ہوندا سوال پورا کیتا جائے فرمایا گناہ کارو دکھوں کے مارو میں دوں گا سب کچھ مجھے پکارو خدا کی جانب سے رات بھر یہ خدا کی جانب سے رات بھر یہ صدائے رحمت لگی ہوئی ہے خدا کی جانب سے رات بھر یہ صدائے رحمت لگی ہوئی ہے اور شفائے مانگو عطائے مانگو طواف کعبہ کو جائیں مانگو شفائے مانگو عطائے مانگو طواف کعبہ کو جائیں مانگو در نبی کی فضائے مانگو در نبی کی فضائے مانگو کہ بے قراری بڑی ہوئی ہے در نبی کی فضائے مانگو کہ بے قراری بڑی ہوئی ہے کرم خدا کا نبی کا صدقہ کہ جھولی سب کی بری ہوئی ہے شب برات میں مومنوں پر رضائے رحمتنی ہوئی ہے اللہ رب العزت دی حمد و ثنا تو بعد درود حضور نبی کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام مدینے دے تاجدار
नबियां दे सुल्तान शबे असरा दे दूला असां गुनागारां दे मल जाओ मावा दी बारगाह दे अंदर हदिया तोहफा नजराना पेश करने तो बाद दुआ है कि अल्लाह खालिक कायनात हक और सच अर्ज करने दी तौफीक अता फरमाए और हम सब नु अज दी रात अल्लाह रब्बुल इज्जत दी बारगाह दे अंदर गिरिया ओजारी दे नाल अपने गुनाहां दी माफी मंगन दी तौफीक अता फरमाए और हम सब नु अल्लाह रब्बुल इज्जत सगीरा कबीरा गुनाहों तो मुआफ फरमाए। हजरत मोहतरम सब तो पहला ते अज दी रात जड़ी बरकतां अजमतां रहमतां वाली रात है जिस रात दे अंदर असी अज जमा होके बैठे हां ए क्या कोई आम रात है या अज दे लोगां ने अपने कोलों बना लई है। हजरत मोहतरम ऐसा हरगिज हरगिज तसव्वुर नहीं बल्कि ए रात ओ रात है कि जिस रात दे मुतअल्लक नबी अली सलातो व सलाम दे भी फरमान मौजूद ने और सहाबाए किराम दे भी फरमान मौजूद ने और हजरत मोहतरम ये अल्लाह रब्बुल इज्जत दा बड़ा ही करम और फजल है कि उस परवरदिगार ने साडे पैदा होने तो पहला साडे जम्मन तो पहला साडे लिए जन्नत दा समान पैदा फरमा छड्या साडे वास्ते मगफिरत दा समान पैदा फरमा छड्या। हजरत मोहतरम पहलियां कौमां अगर गुनाह कर दिया उन्होंने गुनाह जाहिर जो कुछ भी उन्होंने गुनाह करने उन्होंने अल्लाह रब्बुल इज्जत गुनाहों को जाहिर फरमा देता सी। तो हजरत मोहतरम लेकिन ए उम्मत मुस्लिमा दे उते उम्मत मुहम्मदिया दे उते अल्लाह रब्बुल इज्जत दा बड़ा ही करम और फजल है उस परवरदिगार ने साडे गुनाहां नु जाहिर नहीं फरमाया बल्कि साडे गुनाहां दे पर्दा पर आया साडे गुनाहां नु पर्दे दे अंदर रखिया और हजरत मोहतरम फिर इन्हां गुनाहां दी बख्शिश वास्ते इन्हां गुनाहां दी माफी वास्ते अल्लाह रब्बुल इज्जत ने साडे वास्ते उम्मत मुहम्मदिया दे वास्ते कुछ रातां मखसूस फरमाईयां। वैसे ते परवरदिगार दा आम ऐलान है कि ओ मेरे बंदिया जदों भी तू मेरी बारगाह दे अंदर तौबा करेगा पक्की और सच्ची करेगा ते मैं तैनूं बख्श दियांगा तेरे गुनाहां नूं माफ फरमा दियांगा तेरी तौबा नूं कबूल फरमावांगा लेकिन आ तौबा सच्चे दिल दे नाल कर सच्चे दिल दे नाल मेरी बारगाह दे अंदर आ ते सही फिर वेखी तू मैनूं गफूर रहीम पांदा है कि नहीं पांदा तू रहमतां वाला खुदा मैनूं पांदा है कि नहीं पांदा। हजरत मोहतरम लेकिन कुछ रातां खास अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अता फरमाईयां ने कि जदों मेरा बंदा सारी दुनिया तो थकिया हारिया सारी दुनिया दे तानिया तो सारी दुनिया दियां गल्लां तो थकिया हारिया मेरी बारगाह दे अंदर आवे जैवें मेरी बारगाह दे अंदर आए मैं उनके गुनाहों को माफ फरमा दे। हजरत मोहतरम अज दी रात दे मुतअल्लक हुजूर नबी करीम अकाली सलातो व सलाम दे फरमान मौजूद ने हजरत मुआज इब्न जबल रजी अल्लाह तआला अन्हु आप फरमांदे ने फरमाया व मुआज इब्न जबल रजी अल्लाह तआला अन्हु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال يطلع الله الى خلقه ليلة النصف من شعبان। हुजूर नबी करीम अकाले सलातो व सलाम दे प्यारे गुलाम हजरत मुआज़ इब्ने जबल रज़ी अल्लाह तआला नु फरमांदे ने सोने मदनी करीम अकाले सलातो व सलाम ने इरशाद फरमाया ओ मेरे गुलामो अल्लाह रब्बुल इज्जत शाबानुल मुअज़्ज़म दी 15वीं रात नु ऐलान फरमांदा है और फरमाया फयाग़फिरुनी जमीइल खल्क़िही अल्लाह रब्बुल इज्जत शाबानुल मुअज्ज़म दी रात नो अपने पूरे मनन वालियां नो अपने जनाबे वाला गुनाहगार बंदियां नो ईमान वालियां दी अज दी रात शाबानुल मुअज्ज़म दी 15वीं रात नो मगफिरत फरमा देंदा है।
और फरमाया इल्ला लिमुशरिकिन औ मुशाहिनिन, जेड़ा अल्लाह रब्बुल इज्जत दे नाल किसे नु शरीक ठहरांदा है, किसे नु इबादत दे लायक समझदा है कि परवरदिगार भी इबादत दे लायक है, भी इबादत दे लायक, यानी के परवरदिगार दे शरीक ठहरावे, तो हजरत मोहतरम अल्लाह रब्बुल इज्जत उस बंदे दी मगफिरत नहीं फरमांदा। या जेड़ा बंदा किसे तो हसद करता है, किसे दे नाल कीना रखता है, अपने दिल दे अंदर हसद और कीने और बुगज़ नु पालदा है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ना ओंदी मगफिरत फरमांदा है, ना मुशरिक दी फरमांदा है, सिर्फ और सिर्फ ईमान वालियां दी मगफिरत फरमांदा है। फरमाए जितना मर्जी गुनाहगार होवे ईमान वाला होवे, मैनु वाहदहु ला शरीक मनन वाला, अल्लाह रब्बुल इज्जत दे प्यारे रसूल नु मनन वाला होवे ईमान वाला, फरमाए जितना मर्जी गुनाहगार होवे मेरी बारगाह दे अंदर आ जाए, मैं ओंदी मगफिरत फरमा देवां। और मेरे नबी कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम दे प्यारे गुलामो, जितना मर्जी गुनाहगार होवे अल्लाह रब्बुल इज्जत उसकी मगफिरत बख्शी फरमा देंदा है। हजरत उस्मान बिन अबिल आस रदियल्लाहु तआला नु आप फरमा देने, सोने मदनी करीमा काली सलातो व सलाम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज्जत शाबान अल मुअज्जम दी 15वीं रात नु ऐलान फरमांदा है, सदा लगांदा है आसमान दुनिया ते ऐलान फरमांदा है, कोई मेरी बारगाह दे अंदर अज दी रात मगफिरत मंगन वाला है, कोई अज दी रात मेरी बारगाह दे अंदर अपने गुनाहों तो माफी मंगन वाला है, कोई मेरी बारगाह दे अंदर झुकन वाला, अल्लाह रब्बुल इज्जत दी बारगाह दे अंदर जेड़ा बंदा आके गुनाहों दी माफी मंग लेंदा है, अल्लाह अज दी रात उनके गुनाहों नु माफ फरमा देंदा है। तो मेरे नबी कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम दे प्यारे गुलामो, अज दी रात अल्लाह रब्बुल इज्जत दी बारगाह दे अंदर सवाल करन दी रात है, अज दी रात अल्लाह रब्बुल इज्जत दी बारगाह दे अंदर गुनाहों दी माफी मंगन दी रात है, अज दी रात अल्लाह रब्बुल इज्जत दी बारगाह दे अंदर सच्ची और पक्की तौबा करन दी रात है। इसे वास्ते असीं अल्लाह रब्बुल इज्जत दी बारगाह दे अंदर अर्ज़ा करने आ, सोने आ तू गफूर रहीम है, तू बख्शन वाला है, इन्नल्लाह अला कुल्ली शयइन कदीर तेरी शान है, सोने सी गुनाहगार अर्ज करने आ, गुनाहों की आदत छुड़ा मेरे मौला, मुझे नेक इंसान बना मेरे मौला। आज दी रात माफी मंगन लिया आया ना, अल्लाह दी बारगाह दे अंदर पक्की और सच्ची तौबा ली आए ना, ते अपने आप दे गुनाहों नु सामने रख दे आया, परवरदिगार दी बारगाह दे अंदर अर्ज करनी, सोनिया तू कुरान दे अंदर खुद ही इरशाद फरमाया है, इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, के बेशक अल्लाह बख्शन वाला है रहम फरमान वाला है, ते या अल्लाह जसी अपने गुनाहों नु लेके हाजिर हो गए हां, गुनाहों नु हुन माफ करना तेरा काम है, गुनाहों की आदत छुड़ा मेरे मौला, मुझे नेक इंसान बना मैं, गुनाहों की आदत छुड़ा मेरे मौला, मुझे नेक इंसान बना मैं, मोहब्बत ना पढ़ो गुनाहों की आदत छुड़ा मेरे मौला, मुझे नेक इंसान बना मैं। हजरत मौला अली शेरे खुदा रज़ी अल्लाह ताला ने आप फरमा देने, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا كانت ليلة النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا نهارا فإن الله ينزل فيه المغرب فيها لغروب الشمس الى سماء दुनिया। फरमाया हजरत मौला अली शेरे खुदा रज़ी अल्लाह तआला नो आप फरमांदे ने, मदनी करी
करीमा अलैहि सलातो व सलाम ने इरशाद फरमाया जदों शाबानुल मुअज्जम दी 15वीं रात आंदी है ते अल्लाह रब्बुल इज्जत आसमाने दुनिया ते ऐलान फरमांदा है जिस वक्त सूरज गुरूब हो जांदा है सूरज गुरूब होण ते वक्त तो लैके तुलुए फजर तक अल्लाह रब्बुल इज्जत सारी रात दी सदा लगांदा है फरमाया है कोई मुस्तगफिर लिज़म्बी फरमाया है कोई मेरी बारगाह दे अंदर अपने गुनाहों दी माफी मंगन वाला फगफिर लहू अज दी रात जड़ा मेरी बारगाह दे अंदर अपने गुनाहों दी माफी मंगेगा परवरदिगार उनु माफ फरमा देवेगा फरमाया इल्ला मुस्तरजिकुम फरजुकुहु है कोई आज दी रात मेरी बारगाह दे अंदर रिज़क दा तालिब मेरी बारगाह दे अंदर रिज़क तलब करन वाला आज दी रात उसनु रिज़क अता कीता जाएगा है कोई आज दी रात मेरे कोलो जनाबे वाला बख्शिश मंगन वाला रिज़क मंगन वाला आफियत मंगन वाला अपनी हाजात मेरी बारगाह दे अंदर अर्ज़ा करन वाला मेरी बारगाह दे अंदर सवाल करन वाला है कोई अज दी रात उस दे सवाल नो पूरा कीता जाए ते परवरदिगार दी बारगाह दे अंदर अर्ज करने आ या अल्लाह होर कोई अर्जा नहीं सिर्फ एक अर्जा करने आ गुनाहों की आदत छुड़ा मेरे मौला मुझे नेक इंसान बना में सारे आबा मुहब्बत ना पढ़ो परवरदिगार दी बारगाह दे अंदर सवाल करो क्योंकि परवरदिगार फरमांदा है सोने मुहम्मद करीम ने सच्चे नबी ने इरशाद फरमाया है परवरदिगार फरमांदा है जड़ा मेरे को सवाल कीता जाए मैं अपने बंदे दे उस सवाल नु पूरा फरमाना वा ते अज दी रात परवरदिगार दी बारगाह दे अंदर साडा एही सवाल है गुनाहों की आदत छोड़ा मेरे मौला मुझे नेक इंसान बना में मुझे नेक इंसान बना में जो तुझको जो तेरे नबी को पसंद है जो तुझको जो तेरे नबी को पसंद है मुझे ऐसा बंदा बना मेरे मौला गुनाहों की आदत छुड़ा मेरे मौला मुझे नेक इंसान बना में हज़रत मोहतरम गुनाह एक ऐसी चीज है कि आज अल्लाह रब्बुल इज्जत गुनाहों नु माफ करन वास्ते तैयार है लेकिन हजरत मोहतरम असी कदी सोचिया कि साडे गुनाहों दी वजह तो साडे ते केड़ियां-केड़ियां मुसीबतां तकलीफां परेशानियां आंदियां ने हजरत मोहतरम अज असी लोग ए जरा जिन्ना नहीं ख्याल करते कि साडे ते इतनियां मुसीबतां परेशानियां तकलीफां आ रही ने तो ये किस वजह तो आ रही ने क्यों आ रही ने अज हर बंदे दा ए ज़ेहन बन चुका है सोच बन चुकी है चाहे छोटा है चाहे बड़ा है चाहे पढ़िया लिखिया है चाहे जाहिल है हर इंसान दी तकरीबन ये सोच बन चुकी है कि यार जड़ा मेरा कारोबार नहीं चलता पिया शायद किसी ने मेरे ते तावीज कर दिते ने आज मेरा फलां काम नहीं हो रहा शायद मेरे ते किसी ने तावीज डाल दिते ने तो हजरत मोहतरम उस बंदे नु यही नहीं मालूम कि ये मेरे गुनाहों दी वजह तो सारे आजाद मेरा कारोबार नहीं चलता मेरे ते मुसीबतां ने परेशानियां ने हजरत मोहतरम जादू लोग करते ने बेशक करते ने इस दे अंदर कोई दो राय नहीं लेकिन इतना भी कोई फालतू वक्त नहीं किसे दे कोल कि हर एक दे उते जनाब तावीजात करदा फिरे ये असल दे अंदर बंदे दे आमाल ने बंदे दे आमाल दी शामत है कि जिस दी वजह तो इतनियां मुसीबतां परेशानियां असा लोगां ते आंदियां ने तो हजरत मोहतरम इसी तरह हजरत सैयदना मूसा कलीमुल्लाह अलैहि सलाम आप दे दौर दे अंदर भी लोगां दे आमाल दी वजह तो
अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहत नु नाज़िल फरमाया, कहत दी वजह तो बारिश नहीं हो रही। तो हजराती मोहतरम फिर अल्लाह दे प्यारे मूसा कलीमुल्लाह ने परवरदिगार दी बारगाह दे अंदर हाथ उठा छड़े ने, मेरे नबी कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलि वसल्लम दे प्यारे गुलामो, बंदे दे आमाल दी वजह तो बंदे दे उते बेशुमार मुसीबतां आंदियां ने, बंदे दे उते जनाबे वाला तरह तरह दे अजाब नाज़िल होंदे ने, लेकिन परवरदिगार दी बारगाह दे अंदर जड़ा बंदा सच्चे दिल दे नाल तौबा कर लैंदा है, अल्लाह ताला उन्हूं अपनी रहमत दे अंदर समेट लैंदा है। अल्लाह करीम उस बंदे दे उत्ते अपनी रहमत नाज़िल फरमांदा है। हजरत मूसा अलैहि सलातो व सलाम दा जमाना है, कहता गया बारिशा नहीं हो रही, लोग मरते पे ने, जानवर पे मरते ने, बारिश नहीं हो रही। कहत पै गया खान पीन दा, कहता गया है जानवरां दे खान लई सब्जा मौजूद नहीं है। हजरत मूसा अलैहि सलाम ने फरमाया, ऐ मेरी कौम आओ उस गफूर रहीम दी बारगाह दे अंदर दुआ करिए, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर ओ जी बुद्दावत दाई, उंदे कोलो जड़ी दवा दुआ कीती जाए ओ दुआवां नू कबूल करन वाला है। अज आओ उस परवरदिगार दी बारगाह दे अंदर दुआ करिए, अल्लाह सानू रहमत वाली बारिश अता फरमा देवे। कौम इकट्ठी हो गई, कौम ने कहा ठीक है प्यारे मूसा, आज परवरदिगार दी बारगाह दे अंदर दुआ करने हैं। जिस वक्त हजरत मूसा अलैहि सलाम ने अल्लाह दे जलीलुल कदर नबी ने उस जनाबे वाला हजरत मूसा अलैहि सलाम ने हाथ उठाए, अर्ज की या अल्लाह कौम लेके हाजिर हो गया वा, अपने उम्मती लेके हाजिर हो गया वा, या अल्लाह रहमतां वाली बारिश अता फरमा दे। सोने रब्बा कौम कहत दे नाल मरदी पई ए, या अल्लाह कौम हलाक पई होंदी ए, जानवर हलाक पे होंदे ने, अल्लाह बारिश अता फरमा दे। तो परवरदिगार ने अगो हुक्म इरशाद फरमाया, आवाज आई प्यारे मूसा, जड़ी कौम तुसी लेके आए हो, जड़ा मजमा तुसी दुआ वास्ते लेके आए हो, इस कौम दे अंदर, इस मजमे दे अंदर, इस गरोह दे अंदर एक ऐसा शख्स है कि जड़ा हर वेले मेरिया ना फरमानियां करदा है, ओ तौबा नहीं करदा, बड़ा गुनाहगार है। ऐ प्यारे मूसा उस बंदे दी वजह तो दुआवां कबूल नहीं हो रही, ऐ प्यारे मूसा उस बंदे नु कहो मजमे जो निकल जाए तनु बारिश अता फरमा देवांगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम कलाम हो रहे हैं, मैं प्यारे मूसा उस बंदे नु कहो इस मजमे चो निकल जाए, जिस वक्त वो निकलेगा फिर ही तुहानू बारिश मिलेगी, फिर ही तुहाडे उते बारिश बरसेगी। अल्लाह दे जलीलुल कदर जलाली नबी ने जो परवरदिगार दा ये फरमान सुनिया कि कौम दे अंदर बंदा गुनाहगार बैठा है, उनकी वजह तो बारिश नहीं हो रही, हजरत मोहतरम ओ ते ओ लोग ने जिन्हां दे गुनाह जाहिर भी हो जांदे सन, साडे गुनाह भी नहीं जाहिर, पता नहीं मैं कितना गुनाहगार हां, शायद मेरे तो वड्डा गुनाह गार कोई नहीं, या अपने गिने बाल दे अंदर ही जाति मारिए, हो सकदा है साडे तो वड्डा कोई गुनाहगार दुनिया दे ना लब्बे, लेकिन हजरत मोहतरम फिर भी परवरदिगार सानू रहमतां वाली बारिश अता फरमांदा है, फिर भी परवरदिगार साडे उते अपनी रहमतां दा नज़ूल फरमांदा है। ये वजह की है, उस परवरदिगार ने सानू हबीब दा उम्मती बनाया है, वो उम्मती कलीमुल्लाह दी असां गुनाहगारां नू अपने हबीब दी उम्मत दे अंदर दाखिल फरमाया है। हजरत मूसा अलैहि सलाम ने फरमाया, ऐ मेरी कौम परवरदिगार इरशाद फरमांदा है कि तुहाडे गरोह दे अंदर, तुहाडे मजमे दे अंदर एक ऐसा बंदा है कि जिहड़ा बड़ा ही गुनाहगार है, जिहड़ा हर वक्त मेरियां नाफरमानियां करदा है, जिस वक्त वो बंदा तुहाडे मजमे जो बाहर जाएगा फिर भी फिर ही परवरदिगार बारिश अता फरमाएगा। जिस वक्त जनाबे वाला उस बंदे ने गल सुनी है कि परवर दिगार फरमांदा है कि उस गुनाहगार दी वजह तो बारिश नहीं हो रही, सारी बात अज जनाबे वाला काने नु कान महसूस हो जांदी है, अमल करन वाले नु अपना अमल महसूस हो जांदा है कि मैं ये काम कीता है ते मेरी वजह तो जनाबे नुकसान हो रहा है। जिस वक्त उस बंदे ने गल सुनी, उस बंदा ओ जनाबे वाला कोई बंदा मजमे चो नहीं उठया, कोई भी बंदा उथो जगह तो हिलया नहीं है, जनाबे वाला अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी रहमतां वाली
बारिश बरसाना शुरू कर छड़ी है। जिस वक्त बंदा कौम उठ के जाएगा हुन कौम विचों बंदा उठिया भी नहीं परवरदिगार ने बारिश अता फरमा छड़ी। अर्ज की मौला ये की वजह की माजरा की मामला बंदा उठिया भी नहीं गया भी नहीं कोई बंदा ही तो हिलिया भी नहीं और किसी ने क्या भी नहीं के प्यारे मूसा मैं वजंदी वजह तो बारिश नहीं होंदी पई या अल्लाह ये की वजह की माजरा है। तो परवरदिगार ने इरशाद फरमाया प्यारे मूसा जिस वक्त तुसी ऐलान फरमाया कि एक बंदे दी वजह तो बारिश नहीं नाजल हो रही वो बंदा बड़ा गुनाहगार है। तो प्यारे मूसा जिस वक्त तुसी ऐलान फरमाया उस वक्त उस बंदे ने दिल दे अंदर ख्याल कीता कि या अल्लाह मैं ही ओ गुनाहगार मेरी वजह तो बारिश नहीं पई होंदी या अल्लाह अगर आज मैं इस मजमे चोट के जावांगा मेरे राज जाहिर हो जाएंगे मेरे गुनाह सारियां दे सामने आ जाएंगे या अल्लाह मैं कौम दे सामने जलील और रुसवा हो जावांगा या अल्लाह तेनू अपनी शाने गफूर रहीमी दा वास्ता मेरे गुनाहों नु जाहिर ना फरमा मेरे गुनाहगारों नु जाहिर ना फरमा बल्कि मैं सच्चे दिल दे नाल तौबा करना वा तेरी बारगाह दे अंदर रुजू करना वा या अल्लाह मेरे गुनाहों नु माफ फरमा दे। प्यारे मूसा उस बंदे ने मजमे दे अंदर ही दिल दे दिल दिल ही दिल दे अंदर तौबा कीती है कि उस बंदे दी तौबा नु मैं खालिस पाया है उस बंदे दी तौबा नु मैं सच्चा पाया है। प्यारे मूसा उस बंदे दी वजह तो हुण तुहानू बारिश अता फरमा रहा हां ते परवरदिगार दी बारगाह दे अंदर अज जनाबे वाला सी हाजर हां अपने गुनाहों दी माफी वास्ते हाजर हां और सच्चे दिल दे नाल तौबा करने हां या अल्लाह साडे गुनाहों नु माफ फरमा साडे गुनाहों नु माफ फरमा के साडे हाल ते रहम फरमा उम्मत मुस्लिमा ते अपना करम फरमा या अल्लाह मुल्के पाकिस्तान ते अपना खास फजलो करम फरमा और असी सच्चे दिल नाल तौबा करने आ। तो मेरे नबी कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलि वसल्लम दे प्यारे गुलामो परवरदिगार दी बारगाह दे अंदर सानू अपने गुनाहों दी माफी मंगनी चाहिदी है और कहना चाहिदा है गुनाहों की आदत छुड़ा मेरे मौला मुझे नेक इंसान बना मे कोई गल नहीं कोई हर्ज नहीं होने लगा ना ही शाबानुल मुअज्जम दी और रात है कि सोने करीमा अली सलाम ने इरशाद फरमाया कि आइंदा साल जिन्ना लोग जड़े लोग पैदा होने ने उन्हां दा भी अज दी रात नाम दर्ज कीता जांदा है जिन्ना नु आइंदा साल मौत देनी है उन्हां दा भी नाम दर्ज कीता जांदा है। तो हजराते मौत अगर जे ते साडा अज दी रात नाम लिखिया गया दुनिया तो जाना कोई गल नहीं उस खुदा दा ते उस खुदा दे सोने महबूब दा जिक्र करदियां चले जाए और अपने गुनाहों दी माफी मांगदियां चले जाए इहदे नाल वड्डी खुशनसीबी दी कड़ी गल है। गुनाहों की आदत छोड़ा मेरे मौला मुझे नेक इंसान बना मे गुनाहों की आदत छोड़ा मेरे मौला मुझे नेक इंसान बना मे मेरे नबी कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलि वसल्लम दे प्यारे गुलाम शहर बगदाद दे अंदर एक गुनाहगार शख्स रहंदा सी जनाबे वाला जड़े जिंदी जिंदगी दा जनाब हर लम्हा खुदा दी जनाबे वाला नाफरमानी दे अंदर गुजरदा सी जिस वक्त जनाबे वाला उहदा आखरी वेला आ गया उहने अपनी मां नू खत लिखिया उहने अपनी मां नू वसीयत कीती कि ऐ मेरी मां जिस वक्त मेरा विसाल हो जाए हजरत हसन बसरी रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु आपनु कहना कि मेरे वास्ते मगफरत दी दुआ फरमा दे। सारी जिंदगी ना अल्लाह रब्बुल इज्जत दी ना फरमानियां दे अंदर गुजरी
जिस वक्त नाफरमानिया के अंदर जिंदगी गुजरी आखिरी बेराजगारी गल जिहड़ा आया है उन्हें जाना जरूर है। फिरौन खुदाई का दावा करन वाला खुदा दे मद्दे मुकाबले लान वाला वो भी दुनिया तो गया है। नमरूद भी दुनिया तो गया है। शद्दाद और दूसरे भी गए ने जिहड़े जिन्हां लोगों ने खुदाई का दावा किया और जिहड़े आंदे सन असीं खुदा वा वो भी लोग दुनिया तो गए ने। तो हज़रते मोहतरम बगदाद शहर के अंदर जिस वक्त गुनाहगार दुनिया तो जान लगा ना मां अपनी वसीयत करके आंदा मां जी जिस वक्त मेरा विसाल हो जाए तो हजरत हसन बसरी ये कौन सन ये मौला अली शेर खुदा रजी अल्लाह तआला अन्हु आप दे शागिर्द सन। कहन लगा मां जी उन्होंने कहना मेरे वास्ते मगफिरत दी दुआ फरमा दें। हजरत हसन बसरी रजी अल्लाह तआला अन्हु आप दी जिस वक्त वसीयत कर दी थी कि उस गुनाहगार दी वालिदा हजरत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह तआला ने आप दे दरवाजे ते आई दरवाजा खटखटाया और आके क्या जी मेरा बेटा इस तरह दुनिया तो जान लगा है तो आओ मेरे बेटे दे कोल और मेरे बेटे नु तौबा दी नसीहत करो और मेरे बेटे वास्ते मगफिरत दी दुआ फरमा। हजरत हसन बसरी रजी अल्लाह तआला नु आपने जिस वक्त सुनिया कि वो गुनाहगार जा रहे है आपने फरमाया ना ना मैं उनके कोल नहीं जाना वो तो सारी जिंदगी उनकी खुदा दी नाफरमानी दे अंदर गुजरी है किते उनकी वजह तो अल्लाह रब्बुल इज्जत दा अज़ाब ना मेरे उते नाज़िल हो जाए मैं उस बंदे दे कोल नहीं जाना और ना ही उनके वास्ते मगफिरत दी दुआ करनी है। हजरत मोहतरम आखिरकार जड़ी औरत सी मेनू शहर दे बाजारां दे अंदर घुमाया ताकि लोगां नू पता चल जाए ए गुनाहगार अज दुनिया तो गया है और इन्नू सजा मिल रही है। तो हजरत मोहतरम जिस वक्त ओ चला गया मां ने ओही अमल कीता उंदे अमल किया गर्दन के अंदर रस्सी डाली और शहर के अंदर बाजारों के अंदर घुमाना शुरू किया तो हजरत हसन बसरी रजी अल्लाह तआला ने आप नो ख्वाब दे अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी शाने कुदरत दे मुताबिक अपनी शाने करीमी दे लायक अपना दीदार नसीब फरमाया और फरमाया ऐ हसन बसरी तेनु की हो गया है क्या तू इतना ही आला बन गया है तू मेरे बंदियां वास्ते मगफिरत दी दुआ नहीं करदा तू मेरे बंदियां दे कोल नहीं जांदा मेरे वलियां दे कोल नहीं जांदा। हजरत हसन बसरी रजी अल्लाह तआला नो आप दी अख खोली फौरन जनाबे वाला उस जनाब गुनाहगार दी मैयत वल गए जिंदी वालिदा नु बाजार दे अंदर घुमा रही है और जाके सुबह वालिदा दी हथों उस गुनाहगार दी रस्सी नु छुड़ाया और फरमाया मां जी छड़ देवो तुहानू पता ए ते जारी पता है कि गुनाहगार दुनिया तो गया है लेकिन हकीकत दे अंदर ये अल्लाह दा वली बन के गया है। वजह की सी उस बंदे ने अपने परवरदिगार दी बारगाह दे अंदर अपने गफूर रहीम दी बारगाह दे अंदर सच्चे दिल दे नाल तौबा कर ली सी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिंदगी भर दे उंदे गुनाहां वल नहीं वेखिया बल्कि अपनी रहमत वल वेख के उन्हों अपना वली बना लिया है। राती मोहतरम तौबा ये कोई आम शय नहीं अल्लाह रब्बुल इज्जत बड़ी अजमत अता फरमांदा इस दे नाल गुनाहां नु नेकियां दे अंदर तब्दील फरमा दिंदा है। और हजरत मोहतरम एक और बगदाद दे अंदर ही रहन वाला सी एक और गुनाहगार 40 साल तकरीबन उस बंदे ने लगातार अपनी जिंदगी दे अंदर गुनाह किए 40 साल और कोई छोटा गुनाह नहीं वेखिया कोई वड्डा गुनाह नहीं जना आया जना कीता शराब जनाब चोरियां डकैतियां जो भी सीना गुनाह उस बंदे ने जनाब 40 साल पूरे कीते। आखिरकार एक ऐसा वेला आ गया उस बंदे दा और ए भी मामूल सी के जिस वक्त वो बंदा कोई गुनाह करदा सी ना वो बंदा अपनी डायरी दे उत्ते अपने गुनाह नु लिख लेंदा सी अपने किताब ते अपनी डायरी ते वो अपने गुनाहां नु लिख लेंदा सी और लिख के आंदा मैं अभी गुनाह कीता अभी कीता यानी के अगर शराब पीने लगा है तो उसने शराब लिख दी डायरी ते अगर जना करन लगा है तो उसने अपना गुनाह जेड़ा वो डायरी दे उत्ते लिखिया। हजरत मोहतरम वो फिर डायरी दे उत्ते गुनाह लिख के ना अपनी वालिदा नु पकड़ा देंदा सी। आखिरकार एक ऐसा वेला भी आया कि उस
40 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਬੜੀ ਹੀ ਹਸੀਨੋ ਜਮੀਲ ਔਰ ਖੂਬਸੂਰਤ ਔਰਤ ਆਈ ਉਹ ਔਰਤ ਦੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਸਨ ਆ ਕੇ ਉਸਨੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੜਕਾਇਆ ਜਿਸ ਵਕਤ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੜਕਾਇਆ ਨਾ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਯਤੀਮ ਨੇ ਔਰ ਖਾਣ ਪੀਣ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ तो मेनू खुदा दे नाम ते कुछ चीज अता कर मेनू खुदा दे नाम ते कोई चीज दे हुनो बंदा 40 सालां दा आदि इली छेती छुटन दे नहीं ना लगा ਉਹਨੇ ਉਹ ਪਹਿਲੀ ਰੁਟੀਨ ਹੀ ਰੱਖੀ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਰਮਾ ਆਲੀਏ ਤੂੰ ਆ ਗਈ ਹੁਣ ਅੰਦਰ ਆ ਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਕਰ ਫਿਰ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਦਿਆਂਗੇ ਖਾਣ ਪੀਣ ਨੂੰ ਯਾਨੀ ਕਿ ਬੁਰੀ ਨੀਅਤ ਗਲਤ ਇਰਾਦੇ ਦੇ ਨਾਲ ਉਸਨੂੰ ਅੰਦਰ ਦਾਖਲ ਕੀਤਾ ਜਿਸ ਵਕਤ ਉਹ ਕਮਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦਾਖਲ ਹੋਈ ਨਾ ਉਹਨੇ ਬੁਰੀ ਨੀਅਤ ਦੇ ਨਾਲ ਉਸ ਔਰਤ ਵੱਲ ਹੱਥ ਬੜਾਇਆ ਜਿਸ ਵਕਤ ਹੱਥ ਬੜਾਇਆ ਨਾ ਤੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਐ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦਿਆ ਉਸ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਤੋਂ ਡਰ ਜਿਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ जिस वक्त उस औरत ने वो यतीम बच्चियां दी मां ने इतनी गल कीती ना उन्दे दिल दे अंदर खौफ इलाही पैदा होया दिल दे अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत दा डर पैदा हो गया मेरे नबी कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम दे प्यारे गुलामो जिस वक्त उस जनाबे वाला गुनाहगार ने उस जानी शराबी आदमी ने उस औरत वाल अपना हाथ बढ़ाया है उन्हें उस औरत ने दे परवरदिगार दी बारगाह दे अंदर अर्ज की थी या अल्लाह मेनू इस आदमी दे शर तो बचा और उस आदमी नु क्या अल्लाह तो डर जिन्ने मेनू भी पैदा किया है और तेनू भी पैदा किया जिस वक्त इतनी गल कही है उस जनाबे वाला गुनाहगार दे दिल दे अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपना खौफ पैदा फरमा छड़िया अपना डर पैदा फरमा छड़िया जिस वक्त डर पैदा हो गया है उस आदमी ने अपना हाथ फौरन पीछे कर लिया है और उस औरत की जरूरत नु पूरा कीता है और जनाबे वाला जिस वक्त उस औरत की जरूरत पूरी हो गई उनके बच्चों का खाना मुयसर आ गया है उस औरत नु उस आदमी ने किया ऐ जनाब अल्लाह दिए बंदिए जिस वक्त खाना जाके अपने बच्चियां नु खिलाएगी उस वक्त अपने बच्चियां नु कई मेरे वास्ते मगफिरत दी दुआ फरमा दे उन्हें क्या जिस वक्त अपने बच्चियां नु खाना खिलाएगी ना खाना खान तो पहला अपने बच्चियां नु कहना है कि ऐ मेरे बच्चियों जिस बंदे ने खाना दिता है ना उन्दे वास्ते दुआ करो अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन्हें माफ फरमा दिता है कि उन्दी डायरी दे सारे गुनाहों नु मिटा देवे जेड़े गुनाह लिखता सी ना उन्हें क्या ने कहा अगर जे ते मेरी तौबा कबूल हो जाए ना अपने बच्चियां नु कहीं अगर जे ते उस बंदे दी तौबा कबूल हो गई है तो दुआ करो अल्लाह ताला उस बंदे दी डायरी दे उते जितने भी गुनाह लिखे ने ना वो सारे गुनाहों नु मिटा देवे औरत ने इस तरह ही किया जिस वक्त बच्चियां दे सामने खाना आ गया ना औरत ने क्या बेटियो बच्चियो इस तरह खाना नहीं खाना ना क्या माँ जी खाना किस तरह खाना कहने लगे पुत्रो जाहरी गल है मजदूर नु मजदूरी ओदो ही मिलती है जिस वक्त काम करे ते पुत्रो तुहानू खाना ओदो मिलना है जिस वक्त उस बंदे वास्ते मगफिरत दी दुआ करोगे ये दुआ करो कि अल्लाह ताला ने अगर ओंदी तौबा नु कबूल फरमा लिया है तो फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत उस बंदे दे गुनाहों नु माफ फरमा देवे हजरत मोहतरम हुन जिस वक्त बच्चियां ने दुआ कीती वो आदमी फौरन अपनी वालिदा जिन्नू डायरी पकड़ाई सी फौरन अपनी वालिदा नु जाके कहन लगा मां जी वेखो आ डायरी खोल के क्या डायरी साफ हो गई है या गुनाह उसी तरह लिखे ने जिस वक्त मां ने डायरी खोली तो हजरत मोहतरम विच की देख दी है कि मां कि वो डायरी बिल्कुल साफ हो चुकी है तो हजरत मोहतरम पता चल गया कि जेड़ा बंदा अल्लाह रब्बुल इज्जत दी बारगाह दे अंदर सच्चे दिल दे नाल तौबा कर लेंदा है अल्लाह ताला उंदे सगीरा कबीरा गुनाहों नु माफ फरमा देंदा है हजरत मोहतरम ये तौबा कोई आम चीज नहीं बल्कि खुद परवरदिगार ने फरमाया या अय्युहल्लजीना आमनु तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा ए ईमान वालों मेरी बारगाह दे अंदर इस तरीके दी तौबा करो नसूहा नसूहा उस चीज नु कहंदे ने कि जेड़ी चीज एक दफा किसी शय चो बाहर आ जाए फिर ओंदे अंदर वापस ना जाए उलमाए किराम इस चीज दी मिसाल देंदे ने कि
आदमी अपने जानवर का दुध निकालता है थना चो फिर वह दुध उस रास्ते चो वापस नहीं जा सकता। फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह के अंदर इस तरीके की तौबा करनी है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जिस वक्त तौबा नु कबूल फरमा लवे, जिस वक्त बंदा पक्की और सच्ची तौबा कर लवे, फिर कभी भी जिंदगी के अंदर गुनाहों की तरफ वापस ना जाए। राती मोहतरम फिर जिस वक्त बंदा तौबा पक्की और सच्ची कर लेंदा है ना, फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत उस बंदे नु बख्शिश दी खुशखबरी अता फरमा देंदा है, रहमत दी खुशखबरी अता फरमा देंदा है। तो हजराती मोहतरम नुजहतुल मुजालस दे अंदर हजरत अलामा अब्दुल रहमान इब्ने सफूरी अलैहि रहमा आपने लिखी है नुजहतुल मुजालस वाले ने कि हजरत बायजीद बुस्तामी अलैहि रहमा अल्लाह रब्बुल इज्जत दे बड़े ही नेक बंदे गुजरे ने, अल्लाह रब्बुल इज्जत दे बड़े ही प्यारे महबूब बंदे गुजरे ने, अल्लाह रब्बुल इज्जत दे वली गुजरे ने। आप ना जिस शहर दे अंदर रहंदे सन उस शहर दे अंदर एक औरत सी कि जेड़े जनाब नौजवान मर्दा नु बड़े खूबसूरत लड़कियां नु अपनी तरफ गुनाह दी तरफ बुलांदी सी, जना दी तरफ बुलांदी सी। उस औरत ने अपना कारोबार बनाया होया सी। हजरत बायजीद बुस्तामी अलैहि रहमा आप नु पता चलिया कि औरत नौजवानां नु मुसलमान नौजवानां नु अपनी तरफ बुलांदी है, उन्हां दे नाल जना कर दी है, उन्हां नु गुनाह दी तरफ रागिब कर दी है। आपने की कीता? आपने भी रात उन्दे कोल चले गए। मेरे नबी कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलि वसल्लम दे प्यारे गुलामो हजरत बायजीद बुस्तामी अलैहि रहमा आप जनाबे वाला रात उस औरत दे कोल गए और जाके उन्दे दरवाजे दे बाहर बैठ गए। दरवाजे दे बाहर जिस वक्त अल्लाह दा वली बैठ गया, शहर शहर दे लोग की देखदे ने कि अज जनाबे वाला उस औरत दी तरफ साडा जाना नहीं होना। लोग एक दूसरे नु पुछदे ने यार तू क्यों नहीं गया, अज उधर क्यों नहीं जाया जा रहा। एक दूसरे नु कहंदे ने तुहानू पता नहीं उस औरत दे दरवाजे ते अल्लाह दा वली आके बैठ गया है। उस औरत के दरवाजे ते हजरत बायजीद बुस्तामी अलैहि रहमा आप आके बैठ गए ने। हुण जनाबे वाला ओ औरत भी देखदी है क्या जनाब कोई गाहक नहीं आ रहा, कोई आदमी नहीं आ रहा, कोई नौजवान मेरे कोल नहीं आ रहा। जनाबे वाला जिंदी लज्जत नु पूरा कीता जाए, जिंदे नाल गुनाह कीता जाए, मेरे नबी कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम दे प्यारे गुलाम उस औरत दे पहरेदारा ने उस औरत दे नाल रहण वाले ने दसिया कि तेरे दरवाजे ते आज कोई आम नहीं आया बल्कि वक्त दा वली आया है, अल्लाह दा महबूब बंदा आके बह गया है। औरत कहन लगी आज बड़ी हैरानगी वाली गल है कि नौजवान नहीं बल्कि अल्लाह दा वली आके बह गया। उन्हें अपने बंदियां नु भेजिया, अपने नाल रहन वाले नु भेजे, जाओ उस बाबे नु पुछ के आओ, उस अल्लाह दे वली नु पुछ के आओ की लैन आया इत्थे, ए ते गुनाहां दा अड्डा है, इत्थे अल्लाह दे वलियां दा, इत्थे सूफियां दा काम कोई नहीं, इत्थे दे शरारत करन वाले, पटाके चलान वाले, ते जनाबे वाला होर हुसन दे नुमाइश करन वाले उन्हां लोगां दा काम है। तेरा बाबा इत्थे कोई काम नहीं, अगर कोई काम है ते दस तेरी जरूरत नु पूरी करिए। हजरत बायजीद बुस्तामी अलैहि रहमा आपने फरमाया हां मेरी भी जरूरत है, मेनू भी काम है। उस औरत दे कोल लै के जाया गया ना जिस वक्त ओ औरत कहन लगी बाबा हां दस तेनू की काम है, किस वास्ते आया है। हजरत बायजीद बुस्तामी अलैहि रहमा आ फरमांदे ने आज रात तेरा टाइम चाहिदा है, सारी रात तू मेरे नाल अपना वक्त गुजारेगी। कहन लगी बाबा पूरी रात दा 200 दिरहम लेनी आ, 200 सोने दे दिरहम लेनी आ, शर्फियां लेनी आ, बाबा मंजूर है ते आ जा। हजरत बायजीद बुस्तामी अलैहि रहमा आपने अपनी जेब चो रकम निकाली, उस औरत नु दे छड़ी है और आपने फरमाया रकम तू ले लईए, हुण जैवे मैं कहांगा उंजी कर दी जा। औरत कहन लगी बाबा ठीक है रकम दे, मैनू पैसिया ना काम गर्ज है, पैसिया नाल मेरा ताल्लुक है, तू जैवे कहेगा उंजी मैं कर दी जावांगी। आपने फरमाया ऐ लै कपड़े, अपने कपड़े नहीं जेड़े मैं दे रहा ऐ कपड़े पाने ने, जा अच्छे तरीके दे नाल गुसल कर और कपड़े पहन के मेरे कोल आ जा। जिस वक्त औरत गई गुसल कीता कपड़े पहने ते हजरत बायजीद बुस्तामी अलैहि रहमा आप दे कोल आ गई ना, आपने फरमाया आ गई है। मैंने कहा बाबा आ गई है। हजरत बायजीद बुस्तामी अलैहि रहमा आपने फरमाया
फरमाया हुन मेरे नाल मुसल्ला बिछा ले। जिस वक्त उस औरत ने मुसल्ला बिछाया हजरत बायजी बुस्तामी अलैहिर्रहमा आपने भी मुसल्ला बिछाया और दोनों जनाबे वाला हजरत बायजी बुस्तामी आपने और उस औरत ने नमाज शुरू की थी। जिस वक्त सजदे दी हालत दे अंदर गए ने परवरदिगार दी बारगाह दे अंदर हजरत बायजी बुस्तामी ने अर्ज की थी, मौला इस जमाने दी फाहिशानू जमाने दी बद किरदार नो तेरी बारगाह दे अंदर लेके आना। बायजी दा कम में इंदी तौबा नू कबूल फरमाना तेरा कम में। जिस वक्त इन्नी गल होई ना हज़राती मोहतरम उस औरत ने उसे रात अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह के अंदर पक्की और सच्ची तौबा कर ली। फिर हज़राती मोहतरम ऐसा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उस औरत नु अपना कुर्ब नसीब फरमाया ना, ऐसा कुर्ब नसीब फरमाया कि हज़रत बायज़ीद बुस्तामी अलैहिर्रहमा आप हज की सआदत हासिल करने वास्ते बैतुल्लाह का सफर शुरू किया। जिस वक्त खाना काबा का तवाफ पे करते ने ना तवाफ करदिया करदिया उस औरत नु भी देखिया। हज़राती मोहतरम इस वक्त उस औरत दे नाल मुलाकात दोबारा हुई तो उन्दे कोल आपने बेमौसमी फल देखे, बेमौसमी फल देखे ना। जिस वक्त आपने फरमाया ए किथों मिले नी, किथों लेके आई है, इन्हां दा ते मौसम भी कोई नी। औरत कहन लगी ऐ हजरत जी जिस वक्त दा तुसी परवरदिगार दी बारगाह दे अंदर मैनू पेश कीता है, जिस वक्त दी तुसी मैनू अपने परवरदिगार दी बंदी बनाया है, अल्लाह ताला मैनू बेमौसमी फल अता फरमांदा है। तो मेरे नबी कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलि वसल्लम दे प्यारे गुलामो खालिक कायनात नु अपने बंदे जनाबे वाला तौबा करन वाले बड़े ही महबूब लगदे ने, बड़े ही प्यारे लगदे ने। हजरत ईसा अलैहि सलाम एक मर्तबा आप दा गुजर पहाड़ा दे दरमियान च होया और की देखदे ने पहाड़ बड़े ही नूरानी ने, पहाड़ बड़ा ही जगमगा रहे आए। आपने अर्ज कीती या अल्लाह ए की वजह है, दूसरे भी तो पहाड़ खूबसूरत शक्ल वाले बुजुर्ग निकले ने। जिस वक्त बाहर आए आपने हजरत ईसा अलैहि सलाम ने उन्हां बुजुर्गां दे कोलों सवाल कीता, ऐ हजरत जी ऐ अल्लाह दे नेक बंदे तुसी कितनी देर तो इत्थे मौजूद हो, की करते पे हो? उस जनाबे वाला नेक बुजुर्ग ने हजरत ईसा अलैहि सलाम दी बारगाह दे अंदर अर्ज की, या नबी अल्लाह मैं 400 साल तो इत्थे अल्लाह ताला दी इबादत पिया करना वा और मेरी इबादत दी वजह तो अल्लाह करीम ने इस पहाड़ नु रोशन फरमा छड़िया है। प्यारे ईसा अलैहि सलाम अल्लाह ताला ने मेरी 400 साल इबादत दी वजह तो इस पहाड़ नु रोशन फरमा दिता। हजरत ईसा अलैहि सलाम नु उस बंदे दे बड़ा ही रश्क आया और दिल दे अंदर ख्वाहिश पैदा अर्ज कीती, या अल्लाह 400 साल इतना तेरा नेक बंदा और इतनी देर इबादत के 400 साल ऐसे पहाड़ दे अंदर इबादत पिया करदा है, इंदे अजमत और शान दे इंदे सवाब दे क्या कहने। हजरत मोहतरम परवरदिगार दी तरफों निदा आई, प्यारे प्यारे ईसा अलैहि सलाम ए ते बंदा 400 साल इबादत करदा पिया है, तुसी इंदी 400 साल इबादत ते रश्क पे करदे हो ते मैं उम्मत मुहम्मदिया पैदा करन वाला वा, एक ऐसी उम्मत अपने महबूब दी इस कायनात आलम दे अंदर भेजन वाला वा कि उस उम्मत नु मैं एक ऐसी शाबानुल मुअज्जम दी 15वीं रात अता फरमावांगा कि इस बंदे दी 400 साल दी इबादत एक साइड ते मेरे महबूब दे उम्मती दी शाबान अल मुअज्जम दी 15वीं दी रात दी इबादत एक साइड ते होएगी। फरमाया दी 400 साल दी इबादत एक साइड ते मेरे बंदे दी इबादत जड़ी सिर्फ एक रात शाबान अल मुअज्जम दी मेरे महबूब दा उम्मती उस रात नु खड़ा होके इबादत करेगा, मेरी बारगाह दे अंदर सजदा रेज होएगा। तो फरमाया उस इस बंदे नालों में उस मेरे महबूब दे उम्मती दी इबादत ज्यादा हो जाएगी। तो मेरे नबी कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलि वसल्लम दे प्यारे गुलामो आज दी रात कोई आम नहीं है, इसे वास्ते ध्यान ने नूरी महफिल पे चादर तनी नूर की नूर फैला हुआ आया जिकी रात है नूर
पे चादर तनी नूर की नूर फैला हुआ आज की मोहब्बत ना पढ़ो नूरी महफिल पे चादर तनी नूर की नूर फैला हुआ आज की चांदनी में है डूबे हुए दो जहां चांदनी में है डूबे हुए दो जहां कौन जलवा नुमाया आज की रात चांदनी में है डूबे हुए दो जहां कौन जलवा नुमाया आज की रात और अर्श पर दोम है फर्श पर दोम है वो बदबخت जो आज महरूम है अर्श पर दोम है फर्श पर दोम है वो बदबخت जो आज महरूम है फिर मिलेगी ये शब किस को मालूम है हम पे लुत्फे खुदाया आज की रात मोहतरम कई ऐसे लोग ने पिछले साल तो इस साल तक तकरीबन कई लोगों के जनाजे ते मैं खुद पढ़ा चुके हैं अपने पिंड के लोगों के और तुसा लोगों ने भी देखा आएगा तुहाडे बाहर कई अजीज फोत होए कोई दोस्त अहबाब फोत होए यानी कि किसी नु जिंदगी दे अंदर शाबान मौजम दी पिछली रात नसीब हुई किसी नु इस दफा नसीब अल्लाह रब्बुल इज्जत दा साडे ते करम नहीं कि उन्हें पिछली रात भी अता फरमाई सी ऐ भी रात अता फरमाई अर्श पर दोम है फर्श पर दोम है वो बदबخت जो आज महरूम है फिर मिलेगी ये शब किस को मालूम है हम पे लुत्फे खुदाया आज की रात है चांदनी में है डूबे हुए दो जहां कौन जलवा नुमाया आज की चांदनी में है डूबे हुए दो जहां कौन जलवा और मोमिनों आज गंजे सखा लूट लो लूट लो ऐ मरीजो शिफा लूट लो मोमिनों आज गंजे सखा लूट लो लूट लो ऐ मरीजो शिफा लूट लो आसियो रहमते मुस्तफा लूट लो बाबे रहमत खुलाया आज की रात आसियो रहमते मुस्तफा लूट लो बाबे रहमत खुलाया आज की और अबरे रहमत है महफिल पे छाए हुए आसमां से मलाइक हैं आए हुए तो सुभान अल्लाह अबरे रहमत है महफिल पे छाए हुए आसमां से मलाइक हैं आए हुए खुद मुहम्मद हैं तशरीफ लाए हुए किस कदर जा
फिजायाज की रात है नूरी महफिल पे चादर तनी नूर की नूर फैला हुआ आज की रात। और मांग लो चश्मे तर मांग लो दर्द दिल और हुस्ने नजर मांग लो। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया ना के सोने नबी अलैहि सलाम ने फरमाया कि परवरदिगार फरमांदा मेरा बंदा मेरी बारगाह के अंदर जेड़ा भी सवाल करेगा उन सवाल नु पूरा कीता जाएगा। तो शायर के अंदर दुनिया दिया दौलतां दुनिया दिया चीजा और दुनियादारी मंगन दी बजाय ए मंगो जिंदे नाल साडी दुनिया भी संवरनी है आखिरत भी संवरनी। मांग लो चश्मे तर मांग लो दर्द दिल और हुस्ने नजर मांग लो दर्द दिल और हुस्ने नजर मांग लो। कमली वाले की नगरी में घर मांग लो कमली वाले की नगरी में घर मांग लो मांगने का मजायाज की रात। कमली वाले की नगरी में घर मांग लो पलाजे मंगन नहीं मदीना शरीफ दे अंदर अपनी कबर दी जगह मंगन दे। कमली वाले की नगरी में घर मांग लो मांगने का मजायाज की। और वक्त लाए खुदा सब मदीने चले लूटने रहमतों के खजीने चले। वक्त लाए खुदा सब मदीने चले लूटने रहमतों के खजीने चले। सबके मंजिल की जानिब सफीने चले मेरी साइम दुआया जिकीरा मेरी साइम दुआया जिकीरा ते है नूरी महफिल पे चादर तनी नूर की नूर फैला हुआ आज की। हज़रत मोहतरम फरमाए या अय्युहल लदीन आमनु तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा। फरमाए ऐ ईमान वालो मेरी बारगाह दे अंदर पक्की और सच्ची तौबा करो इस तरह दी तौबा करो कि कदी जिंदगी दे अंदर दोबारा गुनाहां दे अंदर वापस ना जाओ। और हज़रत मोहतरम अल्लाह रब्बुल इज्जत दे कोलों अपने गुनाहां दी माफी तलब करना ये कोई आम गल नहीं है। सोने मदनी करीम अकाली सलाम ने इरशाद फरमाया ओ मेरे गुलामों अगर तुसी भी गुनाह करना छड़ देवोगे गुनाह नहीं करोगे मासूम बन जाओगे। तो फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत तुहाड़ी जगह ते एक ऐसी कौम लेके आएगा जिहड़ी कौम गुनाह करे भीगी अल्लाह दे कोलों अपने गुनाहां दी माफी भी मंगेगी। फरमाया अगर तुसी गुनाह करो गुनाहां दी माफी ना तलब करो तौबा ना करो फिर भी अल्लाह रब्बुल इज्जत कौम नु तब्दील कर देवेगा। अगर तुसी गुनाह करो ही ना और परवरदिगार दी बारगाह च माफी भी ना मंगो अल्लाह रब्बुल इज्जत तुहानू दुनिया तो लै जाएगा तुहानू खत्म कर देवेगा। फिर एक ऐसी कौम लैके आएगा एक ऐसी कौम नु इस दुनिया दे अंदर आबाद फरमाएगा कि जड़ी कौम गुनाह भी करेगी लेकिन गुनाह ते फखर नहीं करेगी मैं चोरी की थी, डाका मारिया यहाँ से यारा ने शराबा रल की पीतियां नहीं
फरमाया गुनाह भी करेगी उस गुनाह से शर्मिंदा होके मेरी बारगाह के अंदर तौबा भी करेगी। और हजरत मोहतरम सोने मदनी करीम अकाली सलाम ने इरशाद फरमाया, ओ मेरे गुलामों, मैं अपने परवरदिगार की बारगाह के अंदर दिन के अंदर 70 तो 72 मरतबा या 100 तो भी जायद मैं अपने रब की बारगाह के अंदर इस्तिगफार करना वा। हजरत मोहतरम अंबिया फरिश्ते मासूम ने गुनाहों तो महफूज ने अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अंबिया किराम और फरिश्तियां नु गुनाहों तो पाक और साफ रखिया है ते इमामुल अंबिया ते उन्हां दे भी सुल्तान ने आप नु कितना गुनाहों तो पाक रखिया होएगा साफ रखिया होएगा लेकिन फिर भी फरमांदे ने मैं दिन दे अंदर 70 तो 72 मरतबा अपने रब दी बारगाह दे अंदर इस्तिगफार करना वा। यार मासूम होके इमामुल अंबिया होके रब दा महबूब होके फिर भी अपने रब दी बारगाह दे अंदर इस्तिगफार करदे ने ते असी ते जहान नालों वध के गुनाहगारां सानू किन्नी मरतबा करनी चाहीदी। कोशिश करया करो जितनी हो सके अल्लाह रब्बुल इज्जत दी बारगाह दे अंदर तौबा करिए पक्की पर इस तरह दी तौबा ना करिए जनाब हुन तौबा कीती सुबह नु फिर गुनाहां च सुबह तौबा कीती शाम नु फिर गुनाहां दे अंदर इस तरह दी तौबा नहीं। जिहड़ा बंदा इस तरह दी तौबा करदा है ओनू थल्ले बड़े पैणे ने बड़ी लित्तर ब्लेड होनी है पक्की और सच्ची तौबा करनी है क्योंकि परवरदिगार दी रजा इसे दे अंदर है। जिहड़ा बंदा पक्की और सच्ची तौबा कर लैंदा है अल्लाह ताला ओंदे बंदियां उस बंदे दे गुनाहां नु भी नेकियां दे अंदर तब्दील करके ओंदे नामा आमाल दे अंदर दर्ज फरमा देंदा है। हजरत मोहतरम दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत साडा इत्थे बैठना जमा होना अपनी पाक बारगाह दे अंदर कबूल फरमाए और अज दी रात दी बरकत दे नाल साडे साडे वालिदैन दे साडी औलाद दे रिश्तेदारां दे और पूरी उम्मत दे मुस्लिमां दे गुनाहां नु माफ फरमाए और अल्लाह रब्बुल इज्जत बिलखुसूस मुल्क पाकिस्तान दे हाल ते अपना खास फजल व करम फरमाए और इन्हां बेईमानां तो साडी निजात अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।